व्हाट्स अप एवरीबॉडी, इट्स योर सलमान सल्लू। आज अपन जा रहे हैं R15 बनाने, R15 स्टोर कराने। उसामा की गाड़ी एक्सीडेंट हो गई थी ना, तो बनाने के लिए जा रहे हैं अपन। वो बनाने के आने के बाद बनाने तो देने जा रहे हैं हम लोग। अब आती कब नहीं मालूम। एक्सीडेंट तो आखिरी कुत्ता और पीछे के पार्ट्स वगैरह डिले हो गए, आप लोगों को मैं वीडियो में बताता हूँ। और बन के आने के बाद कैसी थी गाड़ी वो भी बताता हूँ आप लोगों को। टिल्लन स्ट्रीट की तो भाई ज़मीर भाई गाड़ी ले लेके जा रही है R15। तो भाई गाड़ी ज़मीर ले लेके आ रहा। इसका ये भी ब्रेक हो गया, डैमेज हो गया यहाँ का, नीचे स्क्रैचेस आ गए और ये भी टूट गया यहाँ पे। तो गाइस ये भी निकल गया, तो ये सब पूरा बना रहे। वैसी हालत हो गई है निकालने के बाद। सो गाइस ज़मीर ले लेके आ रहा गाड़ी हो। स्टार्ट होने में भी ट्रबल दे रही गाड़ी थोड़ा। ऐसा ट्रबल दे रहा गाड़ी का भी। अभी रिपेयर करते रिस्टोर करते हैं गाड़ी को। ये हालत है गाड़ी की। ये लाइट चालू नहीं है, तो चालू रहना वो करना। पेलेट नहीं डालना पड़ता, पेलेट नहीं डालना। तो गाड़ी ये रिपेयर हो रही है, अभी नीचे गिरी है। सो ग्लैमर यहाँ पे डीओ रिपेयर हो रही, डीओ रिपेयर हो रही और अपनी गाड़ी वहाँ है। शॉक अब्जॉर्बर, हाँ, सेंटर की जाली, सेंटर की जाली। 1 2 3 कवर, कवर, ये 4 कवर, 4 कवर, नीचे का 1 2 पैनल, फारक थ्रोइंग, मडगार्ड, सामने का मडगार्ड। काला का टाइच। बस खोआ बर्फ खाने के लिए रुक गए हम लोग यहाँ पे मेरे यहाँ। सो गाइस बन के आ गई, आप लोगों को मैं बताता हूँ। सो निकाल के दिखाता हूँ आप लोगों को। बिस्मिल्लाह। सो एग्जैक्टली ये है, बन के आ गई गाड़ी। सो ये पूरा चेंज करे। सो ये पीछे का और ये भी चेंज करे। सो ये हमारे भाई की आइडिया, फॉलो करो इसको। सामने से ये है और ये R15 का। ये तो चेंज करने की ज़रूरत नहीं है बोल के बोले तो हम चेंज नहीं करें। सो चिल्लर काम थे वो चेंज करे। और ये साइड का चेंज करे थे, आप लोगों को निकाल के दिखाया था ना, वही है वो। सो ऐसी दिखती गाड़ी फाइनल लुक।
और ये चाबी का ये भी टूट गया था यहाँ का, आप लोगों को बताया था मैं वीडियो में। सो ये भी चेंज करें, जो हो रहा था ऑल्टेशन करके सेट कर लिया, नहीं तो नया पार्ट डाल लिए। सो वही तो इनका एक्सीडेंट हुआ था, देखो कुप्पा मारा लगे थे, अपन सॉर्टेड हो गए। सो एक राइड करके देखेंगे अपन गाड़ी का कैसा है माहौल, आप लोगों को मैं बताता हूँ। सो बिस्मिल्लाह। सो गाइस ऐसा सीन है देखो गाड़ी का, काफ़ी सॉर्टेड है गाड़ी। सो गाइस सॉर्टेड है गाड़ी, मस्त ज़बरदस्त बना दी। अभी राइड पे ले लेंगे उसामा वीकेंड से बोरो करके इंशाल्लाह।